क्या आपने कभी सोचा है नाइट मोड और स्लीप मोड में क्या फ़र्क है? ऑन स्क्रीन टेक्स्ट मोड। नाइट मोड और स्लीप मोड दोनों में एक खास फ़र्क है। एसी को स्लीप मोड में सेट करते हुए। स्लीप मोड में एसी हर घंटे टेम्परेचर थोड़ा बढ़ाता है, जिससे रात में ठंड नहीं लगे और बिजली भी बचती है। स्लीप मोड कम ठंड प्लस कम बिल। तो अगर आप चाहते हैं कि रात भर ठंडक बनी रहे और बिजली बिल भी कम आए, तो स्लीप मोड सबसे अच्छा है। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और भी ऐसे टिप्स जानने के लिए बेल आइकन दबाएं।